आमतौर पर देखा जाता है कि बहुत सारे लोगों को बीच बीच में हिचकी आने लगती है। अब ये हिचकियाँ कभी कभी तो थोड़े समय के लिए आती हैं और बाद में रुक जाती हैं, लेकिन कई बार जब हिचकी शुरू होती है तो वो लंबे समय तक हमें परेशान करती है, जिसकी वजह से छाती और पेट की मांसपेशियां सिकुड़ने लगती हैं और साथ ही इसके कारण फेफड़े तेजी से हवा खींचने लगते हैं और सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कई बार गर्म खाने के एकदम बाद कुछ ठंडा खाने से हिचकी आना शुरू हो जाती है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हिचकी की समस्या को रोकने का कारगर उपाय। तो आइए जानते हैं। नंबर 1, हिचकी आने पर तुरंत एक गिलास ठंडा पानी पिएं। अगर आप ऐसा करते हैं तो हिचकी आनी बंद हो जाएगी, और अगर इसके अलावा भी हिचकी आनी बंद ना हो तो आइस क्यूब को मुंह में लेकर चूसें। ऐसा करने से हिचकी रुक जाती है। नंबर 2, अगर आपको लगातार हिचकी आ रही है तो आप अपनी जीभ के नीचे शक्कर रख लें। इसके अलावा हिचकी रोकने के लिए आप 1 चम्मच चॉकलेट पाउडर खा सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो हिचकी आना जल्दी ही रुक जाएगी। नंबर 3, हिचकी रोकने के लिए आप काली मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए काली मिर्च का चूर्ण बनाकर इसको शहद के साथ खाएं। अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आपकी जल्दी ही हिचकियाँ तुरंत रुक जाएगी। ये है क्योरन हेल्थ डेस्क रिपोर्ट। Subscribe and press the bell icon for latest updates.